जाता है, इसलिए मर दिया जाता है कि वो काम आंगनबाड़ी ही कर सकती हैं और जिम्मेदारी से कर सकती हैं। जिस प्रकार आपके यहाँ जिला पंचायत सदस्य होते हैं, विधायक होते हैं, प्रधान होते हैं, उसी प्रकार आप अपनी जनता की मुखिया हैं। जितनी जनता को आप लाभ पहुँचाती हैं, हर घर सूचना पहुँचाती हैं, उनके बच्चों को बीमारी से बचाती हैं, गर्भवती माता की सुरक्षा करती हैं, आप जितनी उनको सेवाएं देती हैं, ये सारी बातें विजिट में आगे आई हैं। लेकिन एक काम सरकार का है, सरकार ने पैसों की बढ़ोतरी आंगनबाड़ी की नहीं की है और ये अति आवश्यक है। हमने सुना था देहात में हमारे एक कहावत थी कि दिन भर गांव सवेरे भैया खइए नहीं है। तो आंगनबाड़ी ने आज के समय में जो काम पोषण टैकर पे है, सैनिटाइजर रखें, जो बच्चे खाना खाने से पहले हाथ धुले, साबुन की व्यवस्था रखें, बाल्टी और मग्गा यानी सफाई से संबंधित हम खरीद सकते हैं। वो पैसा हम खरीदेंगे और सेक्रेटरी और प्रधान के खाते में आपके यहाँ हाटपुर में जो बर्तन की व्यवस्था बताई गई थी, 30 थाली, कटोरी, गिलास, चम्मच, तो वो पैसा सचिव यानी आपके यहाँ जो मेन मुखिया प्रधान है और सेक्रेटरी सचिव है, तो उनके खातों में आएगी और वो बर्तन का खरीद करेंगे, जिसके लिए संभवतः 7,000 या एक राशि नहीं आवंटित है। सारे पूरे उत्तर प्रदेश में सारे केंद्रों को बर्तन उपलब्ध होना, बर्तन की किट सारे केंद्रों पे मिलेगी। नहीं, आंगनबाड़ी के बच्चे खाना सब जगह खाएंगे और ये बर्तन का किट सारे केंद्रों पे मिलेगा। अब जो बात आपने बताया 7,000 रुपए एक्स्ट्रा उन केंद्रों को मिलेगा, जो 13 केंद्र यहाँ सर ने बताया था चयनित हुए थे, जिनमें गैस सिलेंडर की भी व्यवस्था है, यानी वो केंद्र प्राइमरी से टच नहीं है, अलग है, दूरी पे है, तो वहाँ भोजन बनेगा, इसलिए गैस की सुविधा दी गई है। लेकिन अभी हाल ही में प्राप्त सूचना के अनुसार जितनी भी आंगनबाड़ी वर्कर हमारी हैं, सभी को गैस सिलेंडर, 2 सिलेंडर और चूल्हा 1, 2 चूल्हे वाला, ये प्राप्त कराया जाएगा। लेकिन अभी थोड़ा समय है, सरकार काम कर रही है, लेट लतीफ ही सही। दूसरी चीज जो बहुत जरूरी सूचना है, नहीं, पैसे की बात मत करो। एक दिन संघ की बैठक हो, एक दिन ऑफिशियल बैठक हो, तो किराया आपका लगना है, आपको कोई किराया भत्ता नहीं मिलता है। तो हमने ये जरूरी सोचा कि आज बैठक हो रही है, सब लोग इकट्ठा हैं और अपनी बात कर ली जाए। तो विगत 10 साल हो गया हमारी सरकार को, हमने अपनी मांगों को रखा और मांगों को रखना हमारा अधिकार है। हमारी मांगों को मानना सरकार का कर्तव्य है। हम अपनी बात को अपने संगठन के द्वारा आगे लाए रखते हैं, क्योंकि 5500 रुपया जीवन यापन के लिए कुछ नहीं है। आंगनबाड़ी के कार्य को देखते हुए हम आप सभी बहनों को बताना चाह रहे हैं, हमारे गोंडा जिला की जिलाधिकारी महोदय, हमारी CDO महोदय आपके काम की बहुत प्रशंसा करती हैं। आपके कार्यों की इच्छित योग्यता के अनुसार है नहीं है, इंटर पास आंगनबाड़ी कम से कम इस काम को कर सकती है। लेकिन जब मेरी नियुक्ति हुई थी बहनों, तो ये शर्त नहीं रखा गया था। हाई स्कूल आंगनबाड़ी और कक्षा 8 सहायिका, 5 और 8 ऐसे लिया जाता था। तो देखिए, जब हमारी सेवा शर्तों में ये चीज नहीं था कि हमको अंग्रेजी का ज्ञान होना चाहिए, हमको गणित का ज्ञान होना चाहिए, तो आज सरकार अगर ये कवायद शुरू कर रही है कि आंगनबाड़ी की परीक्षा ली जाए, तो कितनी आंगनबाड़ी पास होंगी?